एक कुत्ता पानी में डूब रहा था कि तभी खरगोश ने देखा और कुत्ता को बचाने गया। तब खरगोश ने कुत्ता को पानी से बाहर निकाला और कुत्ता को हंसने लगा। तब खरगोश ने कुछ पत्ते तोड़े और सेब इकट्ठा करके खाने लगा। तब वह दोनों एक जंगल के रास्ते जा रहा था, लेकिन शिकारी ने रास्ते में जाल बिछा रखा था। तब खरगोश जाल में फंस जाता है और शिकारी खरगोश को ले जाता है। लेकिन शिकारी के पीछे पुलिस जाने लगती है और कुत्ता को पुलिस ने बचा लेता है और शिकारी को गिरफ्तार कर लेता है। तब कुत्ता और खरगोश गले मिलते हैं।